के हर्फ सादा जिस समझा वो पहली निकली मेरे दुश्मन मेरे बच्पन की सहेली निकली कि बिछडे लोगों को अचानक मेरे याद आने लगी बिछडे लोगों को अचानक मेरे याद आने लगी जा मेरे नाम बुजर्गों की हवेली निकली बहुत खूँ कि मसला कौन सथा कौन से मजबूरी थी मसला कौन सथा कौन से मजबूरी थी बाई बैठे थे बेहन घर से अकेली निकली मेरा बचपन कटा गम की आगोश में एक पल में खिलोनों से खेली नहीं मेरा बचपन कटा गम की आगोश में एक पल में खिलोनों से खेली नहीं मेरा बचपन कटा गम की आगोश में एक पल में खिलोनों से खेली नहीं मेरा बचपन कटा गम की आगोश में एक पल में खिलोनों से खेली नहीं हर तरफ भीड है लड़कियों की मगई हर तरफ भीड है लड़कियों की मगई मेरी किसमत में कोई सहीली नहीं वाह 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 थोड़ी सी गुजारिश है जिस तरह से आपने मुशायरा सुना है काश उस तहां से अगर आप शायरी सुन जाएं तो बेरे जितने भी सीनियर शौरायक राम है वो जब यहां पढ़ेंगे शायरी तो एक क्योंकि मैं आपके घर की अपनी बेटी आपकी अपनी शायरा मैं शेर बढ़ती हूँ मुझे आपका साथ चाहिए मेरी हिम्मत मत तूटने देजे मैं पढ़ती हूँ समात करें शेर कि क्या करूं मेरा अपर मजबूर है मेरी डोली उठाने से मजबूर है क्या करूं मैं मेरा बाप मजदूर है मेरी डॉली उठाने से मजबूर है जिस हथेली पे शादी की मेहंदी रचे मेरे हाथों में ऐसी हथेली नहीं सवात की जगह शेर पढ़ती हूं अक्सर दुख की बात को हसके सुना जाता है रोके सुना जाता है उसकी जगह साई की जाती है यह बात अपने जहर में रखिएगा और शेर समात की जगह पढ़ती हूं के आसवों पर मेरे मुस्कुराए कोई किस में हिम्मत जोंगली उठाए कोई मेरे मां की दुआए मेरे साथ है मेरे मां की दुआए मेरे साथ है सब को मालूम है में अकीली नहीं नेरा बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी की दुआएं मुस्टे नसीब होई गजल का ये शेर भी पढ़ती हूं पूरी गजल मुफलिस बेटी के उपर है तो ये शेर भी पढ़ती हूं कुछ कहने की जरूरत नहीं है बहुत मौतबर समाते हैं और मेरा ये शेर पढ़ती हूं समात की जगा कि ताज महलो का कोई इरादा कहा मेरी मंजिल कोई शाहजादा कहा जोपड़ी ही में घुट घुट के मर जाओंगी मेरी जोपड़ी ही में घुट घुट के मर जाओंगी मेरी किसमत में कोई हविली नहीं नहीं रख मख्ते का शेर आपकी खिद्मत में पेश करती हूं एक बेटी अपने बाप की नजर करते हैं यहां पर जितने भी वालेदें तश्रीफ रखते हैं वालिदे महतरम उन सब की नजर करती हूं समात कीजेगा बतारे खास परती हूं सुनिएगा के आज तक कोई नकहत को समझा नहीं इसका अफसुस नकहत रहेगा सदा आज तक कोई नकहत को समझा नहीं इसका फसुस नकहत रहेगा सदा आपने बाबा की आखों का जुगनुः में अपने बाबा की आखों का जुगनुः में , उसके आगन की कोई चमिली नहीं अपने बाबा की आँखों का जुगनुह में उसके आंगन की कोई चमेली नहीं मेरा बज़वाई एक और आज़ो भई निकहत अमरोवी जियां जियां आप आप जो कहेंगे आप आप की बातों का मैं इंकार नहीं करता दोस्तों मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि आप बुला तो जरूर लेते हैं लेकिन जिस तरह से सुनना चाहिए उस तरह से सुनते नहीं हैं अगर अच्छा शेर है तो ये बता दीजिए कि ये मुशारा चमपारन में हो रहा है एक बार फिर तालियों से इनका इस्तक्बाल सभीत का हुकम कर रहे हैं दे रहे हैं तो कितने लोगी सुनेंगे कितनी लोग नई घजल पढ़ने सुनना चाहते हैं ठीक है मैं घजल पढ़ती हूँ नई घजल के चंद अशार आपके खिद्बत में पेश करती हूँ समात कीजिएगा मेरे सब सवालों का तुम जवाब हो जाना मेरे सब सवालों का तुम जब हो जाना लव्ज बन गई हूँ मैं तुम किताब हो जाना लव्ज बन गई हूँ मैं तुम किताब हो जाना और ये शेर बतारे खास पड़ती हूँ समात की जगा के जाओ तुम चले जाओ कई दिया तुम्हें आजाद जाओ तुम चले जाओ कर दिया तुम्हें आजाद छोड़ कई मुझे तनहां कामियाब हो जाना छोड़ कई मुझे तनहां कामियाब हो जाना और शेर परती हूँ समात करें के जब कभी मेरी आखें तुमको ढूंडने निकले जब कभी मेरी आखें तुमको ढूंडने निकले सिर्फ एक जलक को तुम दस्तियाब हो जाना सिर्फ एक जलक को तुम दस्तियाब हो जाना खालिस खजल का शेर पढ़ती हूँ समात कर लिजएगा के याद है अभी मुझे को तेरी एक गुजारिश पए तेरे सामने मेरा बेन काब हो जाना तेरे सामने मेरा बेन काब हो जाना खजल का आखरी शेर आपके खिद्बत में पेश करती हूँ समात की जगा के मैं भी इश्क में महको तुम भी इश्क में महको मैं भी इश्क में महको तुम भी इश्क में महको बन गई हूँ मैं खुश्बू तुम गुलाब हो जाना बन गई हूँ मैं खुश्बू तुम गुलाब हो जाना मकत का शेर आपके खिद्बत पेश करती हूँ उसके बाद आप सभी की जहमते तमाम समात की जगा पढ़ती हूँ के जिन्दगी में नकहत की इतना रंग भर देना जिन्दगी में नकहत की इतना रंग भर देना एक एक खाहिश का तुम हिसाब हो जाना वाँ एक एक खाहिश का तुम हिसाब हो जाना